अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ राजा नोमी और आप देख रहे हैं नोमी टेक्निकल ऑफिशियल। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो इस टैमर के बारे में, 6 तारों वाला जो टैमर वॉशिंग मशीन का होता है, टैमर के बारे में कि इसके कनेक्शन आपने कैसे करनी है, इसकी 6 वायरें होती है, आपने कौन सी वायर किधर लगानी है, मुकम्मल वायरिंग इसकी हम आपको बताते हैं। इन 6 तारों के कनेक्शन हम आपको इस वीडियो में बताते हैं। इससे पहले आपने अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकॉन पर क्लिक कर लें ताकि हमारी आने वाली हर न्यू वीडियो आपको वो मिल सके। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं इसकी वायरिंग। दोस्तों 6 वायरें इसमें होती हैं, इस टाइमर में 6 वायरें होती हैं। ज़्यादातर वॉशिंग मशीनों में ये टाइमर यूज़ होता है। आपको पता है, कोई भी एक वायर आप गलत लगाते हैं और वायरिंग जो वॉशिंग मशीन की जल जाती है। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। हम आपको बताते हैं कि इसकी वायरिंग आपने करनी कैसे है। दोस्तों फर्स्ट, ये जो ब्लैक तार आपने देख रहे हैं, ये मैन है, ये आपने मैन लगानी है। मैन कौन सी? न्यूट्रल फेज जो वायर आ रहा है वॉशिंग मशीन में, ये फेज पर आपने दे देनी है वायर। दूसरी वायर दोस्तों ब्लू, दोस्तों ये आपने बेल पे लगानी है, ये हमेशा बेल पे लगेगी। तीसरी वायर दोस्तों आपकी आ गई येलो, तीसरी और 4 वाली ऑरेंज। येलो और ऑरेंज ये दोनों वायरें आपने कैपेसिटर पे लगानी है। एक कैपेसिटर की एक साइड पे, दूसरी कैपेसिटर की दूसरी साइड पे। और दोस्तों जो बच गई हैं 2 वायरें, रेड और ग्रे, दोस्तों ये 1 वे और 2 पे वे लगेंगी। ये रेड लगेगी 2 वे पे और ग्रे लगेगी 1 वे पे। तो दोस्तों आपको ये वायरिंग समझ में आ गई होगी। मैं दोबारा बता देता हूँ कि ये 2 वायरें आपकी 1 वे 2 वे होगी। ऑरेंज और येलो हमेशा आपने कैपेसिटर पे लगानी है, ये कैपेसिटर की वायरें। और बच गई ब्लू और ब्लैक। दोस्तों ब्लू हमेशा आपने लगानी है बेल पे और ब्लैक आपने मैन है, ये आपकी मैन है। दोस्तों उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी होगी और आपको समझ में आई होगी इसकी वायरिंग। थैंक यू।